हर बड़े की सलाह मत सुनो, मूर्ख भी बूढ़े हो जाते हैं। सिर्फ उम्र ज्ञान नहीं लाती, ये तो सिर्फ जिंदा रहने का पैमाना है। बहुत से लोग लंबी उम्र इसलिए नहीं जीते क्योंकि वे बुद्धिमान हैं, बल्कि इसलिए जीते हैं क्योंकि किस्मत मेहरबान थी या नियति ने उन्हें ऐसा करने दिया। भूखे बालों का एक मुकुट एक खालियों दिमाग को छुपा सकता है। समय कुछ लोगों को सिखा सकता है, लेकिन यह दूसरों को उनकी पहचान बदले बिना सिर्फ आगे बढ़ाता है। और उम्र को महारत समझना अपनी गलतियों की ओर पहला कदम है। कुछ बड़े लोग जख्मों से बोलते हैं तो कुछ डर, पछतावे या अज्ञानता से। उनका आंख मुंह कर अनुसरण करना उनकी गलतियों को विरासत में लेना है। सच्चा ज्ञान उम्र में नहीं, बल्कि स्पष्टता, अवलोकन और हमेशा से स्वीकार की गई बातों पर सवाल उठाने के साहस में पाया जाता है। उम्र का सम्मान करो, लेकिन शब्दों की परख करो। ज्ञान समय का उपहार नहीं है, यह विचार का एक हथियार है। जो लोग उम्र को सच्चाई से भ्रमित करते हैं, वे हमेशा उधार की परछाइयों में चलेंगे, कभी अपनी समझ के प्रकाश में नहीं। फ्रेडरिक नीत्शे।